friends, welcome back. So in the last lecture, we completed the training part and methods of training, and we also did the performance appraisal part. Performance appraisal ka hum log ne techniques bhi padha tha, theek hai? So performance appraisal ke baad, the next part of this module is career planning and development. Career planning and development. So as again going back to the first lecture, we have discussed, aap company mein aaye, company ne sabse pehle company ne kya kiya, analyze kiya demand and supply, kitna demand hai employees ka, uske samne kitne existing employees hai, utna hame gap fulfill karna hai. Gap fulfill kaise karoge? We'll start the recruitment process. Recruitment process mein se jisko humne select kiya, those employees will be placed in an organization. उसका हम क्या चालू करेंगे? ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट चालू करेंगे. एंड ट्रेनिंग करने के बाद व्हेन द एम्प्लॉय एक्चुअली स्टार्ट्स वर्किंग, उसका परफॉर्मेंस अप्रेजल करेंगे. मतलब विल डू अ इवैल्यूएशन ऑफ द परफॉर्मेंस, ठीक है? इवैल्यूएशन करने के बाद द नेक्स्ट स्टेप इज करियर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट. व्हाई? बिकॉज नन ऑफ द एम्प्लॉय, नॉट इवन अ सिंगल एम्प्लॉय इन योर कंपनी वुड वॉन्ट टू स्टिक टू वन प्रोफाइल. उनको करियर का ग्रोथ चाहिए होगा और कंपनी, सॉरी, करियर का ग्रोथ चाहिए रहेगा. सो हाउ डू यू डू इट? So there are two terms out here, career planning and career development. Now first we'll see the career planning part. So this is CP, career planning part, ठीक है? Career planning क्या होता है? So a systematic process by which a person selects career goals and the means to achieve them. So simple है, पहले systematic process है जहां पर एक employee, एनी वन एम्प्लॉय, जो भी एम्प्लॉय काम कर रहा है, ही विल सिलेक्ट हिज करियर गोल्स. नाउ करियर गोल्स कैसे होता है? सो सपोज से मैंने, आई हैव डन माई एमबीए इन मार्केटिंग, सो आई आफ्टर कंप्लीटिंग माई एमबीए आई गॉट अ कैंपस प्लेसमेंट एंड आई ज्वाइंट अ कंपनी एज अ मैनेजमेंट ट्रेनी. एज अ मैनेजमेंट ट्रेनी, स्टार्टिंग में आपको कोई भी एग्जीक्यूटिव या मैनेजर का रोल नहीं देगा, यू हैव टू स्टार्ट विद अ मैनेजमेंट ट्रेनिंग. सो यू आर ट्रेनिंग अंडर देम, राइट? सो ट्रेनिंग, मैनेजमेंट ट्रेनिंग के ट्रेनिंग, do you think that I will always stick to the management trainee post? No, I will not. So management trainee se I will perform and I will go to junior executive level, theek hai? Junior executive ke baad I will go to senior executive level, and senior executive se so on, manager, manager se head of department, and so on badhta rahega. So if I say my long term 5-year goal, so aapke interview mein generally manager ask you, you know, interviewer, what is your term, what is the goal for the next 5 years, right? So 5 years I see myself as starting from management trainee and becoming a head of department. कोई भी एक department का, suppose say I was in the marketing team, so मुझे marketing में head of department बनना है, head of marketing बनना है. So this is my goal, so my career goal. So ऐसा है क्या? I will start from management trainee and I directly jump to head of marketing? No, that cannot happen. It is a systematic process. None of the company will directly promote you from management trainee to the head of department. You need to reach here, you need to have an experience as to how to manage a team, as to how to manage a department, as to how to manage a sector. So wo experience lene ke liye you'll have to perform continuously at each and every level. At each and every level, and that is what you mean by career planning. It's a systematic process. Management trainee se junior executive, junior executive se senior executive, fir manager, fir head of department, fir national head, fir internet global head bol sakte ho, continent head bol sakte ho. So that is your career goal. Clear? So this is my career goal as an employee of marketing. So career goal clear hua. So career planning kya hai? A systematic process by which a person selects a career goal mean and the means to achieve. So how do I go from here and there? Simple. यहां से दूसरे level के लिए मुझे क्या target achieve करना पड़ेगा, मुझे क्या additional skills require है. Definitely आप जब एक level पे काम कर रहे हो, so when I am working in at this level, definitely यहां का जो skill set required है, that is different from what the skills are required at junior executive level. And the same thing again will apply. यहां पर जो skills required है, probably managerial level पे the skills would be different. And that for that I would have to complete my target and also learn some additional skills. Clear? So this is what career planning means. On the other hand, what do you mean by career development? Career development का मतलब क्या होता है? This is career planning, and जब employee ने अपना career planning कर लिया है, how does a organization play a role? How does organization play a role in employee's career planning? Is by developing a program.
is by developing a program, and this program is called as career development. Okay, so I'll just explain you all again. So career development, what do you mean by career development? पहले employee ने अपना एक career goal बनाया है, that is called as career planning. ये goal को match करने के लिए, या फिर employee को उस level तक पहुंचाने के लिए जो programs set किए जाते हैं, जो programs create किए जाते हैं, that is what you mean by career development. So career development is a set of programs, to match the employee goals. मैंने अभी बताया जो goals employee ने बनाया है उसको कैसे organization fulfill करेगा या फिर employee को enable करेगा वो goal तक पहुंचने के लिए, that is to match employee goal. ठीक है, to match employee goal. So वापिस repeat करते हैं, it is a career development is a set of programs to match the employee goals with the current and future opportunity. Now this is very important guys. Current and future opportunities क्यों? मतलब suppose say if I want to start in a marketing field, right? दो employee ने interview दिया, ठीक है, join किया, ठीक है, finance में एक employee ने finance में join किया, एक employee ने marketing में join किया. Now company के पास, जैसे इसमें एक example we can take. What example we'll take is Indian cricket team. अगर आप अभी फिलहाल इफ यू फॉलो इंडियन क्रिकेट टीम, ठीक है, वी हैव लॉट मेनी बैट्समैन. जैसे अगर मैं बैट्समैन का एक स्क्वाड बनाऊं, वी हैव रोहित शर्मा, वी हैव शिखर धवन, वी हैव विराट कोहली, वी हैव अजिंक्य रहाणे, वी हैव न्यू कमर्स लाइक श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, मनीष पांडे, महेंद्र सिंह धोनी हिमसेल्फ, देन वी हैव दिनेश कार्तिक, सो मेनी बैट्समैन आर लाइंड अप. So, एक टीम के लिए जो टीम मैनेजमेंट है, इंडियन क्रिकेट टीम का जो सिलेक्टर्स है, उनके लिए इट इज वेरी डिफिकल्ट टू मैच द एम्प्लॉय गोल्स. अब ये सारे बैट्समैन का गोल क्या है? टू बैट फॉर अ लॉन्गर पीरियड, कि भाई 6 साल 7 साल 10 साल 15 साल हम क्रिकेट टीम में, हम इंडियन क्रिकेट टीम में लगे रहे, हम खेलते रहे, अच्छा परफॉर्म करते रहे. बट किसको चांस मिलेगा? बिकॉज देर आर अबंडेंट ऑफ बैट्समैन. उसी के सामने प्रोबेबली इफ आई मेक अ चॉइस एज एन एम्प्लॉय ऑफ अ बॉलर, डेफिनेटली इंडियन टीम में हमेशा से बॉलर का कमी रहा है. एवरी टाइम यू सी यू हैव अ न्यू बॉलर कमिंग इन एवरी सीरीज, राइट? सो इफ आई चूज माई इफ आई एम स्मार्टर इनफ आई वुड चूज बॉलिंग ऑप्शन. Why? Because शायद मेरा फ्यूचर सिक्योर है. सो हमें जब when we prepare our career plans or career goals, we also have to see whether this company has that opportunity to grow in that field, in that particular field which I have chosen. So suppose से मैंने marketing choose किया है, तो marketing में मैंने तो अपना goal बना लिया, ये मेरा goal है. But क्या वो company के पास ये roles and ये opportunities है? If it is not there, then it makes no sense for me to join this company. I am not saying you choose a different field altogether. अगर मेरा expertise marketing में है, so मैं दूसरा option नहीं select कर सकता. मार्केटिंग में है तो मैं फाइनेंस सिलेक्ट नहीं कर सकता. मुझे क्या सिलेक्ट करना पड़ेगा? मुझे मार्केटिंग ही सिलेक्ट करना पड़ेगा. बट given the option that this present company do not have many opportunities in marketing, I would have to change the company, or the company needs to create this opportunity for me, or the company needs to create this marketing opportunity so that I can grow in the same company. Samjha? So career planning, it's a process, systematic process from one level to one level, different level. It's a systematic process by which the employee selects the career goals and the means to achieve them. Means क्या है आपका? क्या target पूरा करना है? Additional skills क्या require होगा मुझे grow करने के लिए? मुझे क्या behavior रखना होगा? मेरा punctuality वगैरह वो सब criteria होता है. So वो मेरे means हो गए to achieve my career goals. And ये career goals achieve करने के लिए या फिर employee को enable करता है organization through by the program, set of program to match the employee goals and to create that opportunity, current opportunity and future opportunity. Are we clear with the meaning or definition of career planning and development? Done? Samjha? So now we'll see the importance of CPD, that is career planning and
development. CPD, career planning and development. Now, what is the importance? Now, to understand importance, we'll have to see it as a two aspect. First is importance to employees. Yahan par hai. First is importance of career planning and development to employees. Employees ke liye wo kaise important hai? And importance to organization. Ki company ke liye why career planning and development is important. Now this is a basic question. Agar employee ka benefit ho raha hai career planning se, to company ke liye kyun important hai? It is very important. Agar employee ka fayda ho raha hai, to employee kya karega? Company ke liye aur acche se kaam karega. Company ke liye aur acche se kaam kara, matlab productivity bada, matlab company aur profit kamayega, aur benefit karega. So that is how CPD is also very important for an organization. So coming back to the first one, importance to employees. The first and foremost importance is career planning. Career planning kya hota hai? Abhi humne dekha, what do you mean by career planning? It's a systematic process by which a person selects the goals and the means to achieve them. Ye kisse milega aapko? It would be through a career planning development only. Aapke paas jo set of programs hai, usse hi kam ek employee apna goals select karega. So first, it enables the employee to select his career. Theek hai? Second kya hai? Career upgradation. Matlab through proper career planning and development schemes or programs, एक एम्प्लॉय को पता चलेगा कि भाई हमें ग्रो कैसे करना है, यहां से कौन से लेवल पे जाना है, यहां से कौन से लेवल पे जाना है, ये लेवल से ये लेवल पे जाने के लिए कौन से स्किल सेट रिक्वायर है, वो कौन बताएगा? ऑर्गेनाइजेशन बताएगा थ्रू इट्स करियर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट. क्लियर? देन इट इज इंप्रूवमेंट इन परफॉर्मेंस. जब ये सारे चीज एक एम्प्लॉय whenever an organization is doing such things for its employees, definitely the employees will be motivated enough. Agar wo motivated hai to wo uska performance pe affect karega. Humne dekha tha monetary motivation and non monetary motivation. The company, for a company, it is very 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 important to keep its employee motivated, and to keep them motivated you have to do various stuff. Jaise monetary incentives ho gaya, मॉनेटरी बोनस हो गया, नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव हो गया, परफॉर्मेंस बोनस हो गया, ये सारी चीज दे के प्लस वो तो आपका अलग हो गया. सेकेंड, यू ऑल्सो हैव टू मेक श्योर दैट यू आर फोकसिंग ऑन एम्प्लॉयज करियर ग्रोथ, एंड एज एंड वेन यू फोकस देयर, एम्प्लॉय विल बी मोटिवेटेड, एंड थ्रू मोटिवेशन एंड अ मोटिवेटेड एम्प्लॉय विल डेफिनेटली हैव अ गुड परफॉर्मेंस. सो परफॉर्मेंस भी इंप्रूव हुआ. द फोर्थ वन इज जॉब सेटिस्फेक्शन. डेफिनेटली आई एम ग्रोइंग. एक एम्प्लॉय को whenever यू एंटर इन टू अ कॉर्पोरेट फील्ड, आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? आई एम ग्रोइंग. आप अगर एक ही लेवल पे 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल अगर काम करते रहोगे, इट वुड बिकम मोनोटनस, बोर हो जाओगे, आप वो कंपनी छोड़ दोगे, प्रोबेबली वो सेक्टर ही छोड़ दोगे. So for an employee, the most important thing in a corporate field is to grow in the company or to grow in its profile. Agar career planning development is enabling an employee to grow in it, to grow in the company itself, then definitely satisfied employee would be satisfied with their job. Job satisfaction ho gaya. Job satisfaction hua, so the most important factor is satisfaction of esteem needs. Now agar aap log ne FC padha hai, as a BCom student you all might have studied foundation course in your FY BCom. Wahan par ek theory tha, main ek chote mein yahan par likh deta hu. Yahan par you had studied Maslow's theory, Abraham Maslow's theory of motivation. ये आप लोगों को शायद इसमें भी आएगा आगे जाके, but I'm just explaining you all Maslow's theory क्या बोलता है. For any person, जब आप एक business में जाते हो या फिर एक corporate field में जाते हो, you have certain needs and you want to satisfy that needs. सबसे पहला need क्या होता है? Basic needs. Food, clothing, shelter. आप अगर suppose से you belong to a lower middle income class और आपने एक job चालू किया, तो सबसे पहले आपका goal क्या रहेगा कि भाई मेरा family secure हो जाए. मतलब एटलीस्ट सिक्योर नहीं, पहले उनको खाना मिले, एक रहने के लिए घर मिले, कपड़े मिले. दैट इज द फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, राइट? सो वो बेसिक नीड्स हो गया. दैट इज व्हाट मास्लो सेड, अब्राहम मास्लो सेड. सेकंड इज सिक्योरिटी, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी. भाई आपको जब पता है कि भाई मेरा बेसिक नीड्स हैज बीन टेकन केयर ऑफ, नाउ आई वॉन्ट टू स्टार्ट इन्वेस्टिंग इन इंश्योरेंस, म्यूचुअल फंड, सो एज टू सिक्योर माई
my life, future life. ठीक है, फिर क्या आता है, social needs. Now I would socialize with different people, I would take club membership, I would go to gym, I would make friends, right? उससे क्या होता है, बिकॉज वी आर अ सोशल एनिमल, ह्यूमन बींग्स आर सोशल एनिमल, वी कैन नॉट कीप आवरसेल्फ आइसोलेटेड. मेहनत कर लिया, अच्छा खासा ग्रो हो गया, सर्वाइविंग नीड्स हो गया, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नीड्स हो गया, तो हम क्या पूरा करेंगे, अब सोशल नीड्स. ठीक है, अब ये भी हो गया. सपोज से मैं बोलता हूं मैं एक मैनेजर लेवल पे आ गया, राइट, सॉरी मैं एक मैनेजर लेवल पे आ गया. नाउ मेरे सारे जो सेफ्टी नीड्स है, बेसिक नीड्स है, सोशल नीड्स है, हैज बीन टेकन केयर ऑफ. सपोज नाउ कौन सा नीड सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है एस्टीम नीड्स. एस्टीम नीड्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है. एस्टीम नीड्स होता क्या है, टू सेटिस्फाई योर ईगो, टू सेटिस्फाई योर ईगो. इसका एक एग्जाम्पल लेता हूं, आप एक कंपनी में काम कर रहे हो, आपके जो कलीग है, जो दूसरे मैनेजर होंगे, जो आपके फ्रेंड भी है, ही बाइज अ BMW, ठीक है, उसने एक BMW बाय किया. You will also think, यार ये भी तो मैनेजर लेवल का बंदा है, मतलब HOD, suppose मैं बोला heads of department है, मैं भी head of department हूँ, इसके पास BMW है, मैं अभी तक मारुति चला रहा हूँ. So what will you do? You will also buy probably a same car, same level का car. That is satisfying your esteem needs, satisfying your esteem needs, and that can be fulfilled. ये growth can be fulfilled only through what? Career, proper career planning and डेवलपमेंट. क्लियर, समझा. एंड द लास्ट वन इज रिड्यूसेस मोनोटनी. सिंपल, मैं अपने करियर में ग्रो हो रहा हूं, मैं एक लेवल से दूसरे लेवल पे, दूसरे लेवल से तीसरे लेवल, मेरा स्किल सेट चेंज हो रहा है, इंप्रूव हो रहा है, मेरा जॉब का रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी चेंज हो रहा है, डेफिनेटली देयर वुड बी नो मोनोटनी. इफ आई लाइक मार्केटिंग, मार्केटिंग मेरा पैशन है, बट डेफिनेटली आई वुड नॉट कीप ऑन वर्किंग एट मैनेजमेंट ट्रेनिंग लेवल, आई वॉन्ट टू ग्रो. सो मैं ये अगर ग्रो कर रहा हूं, डेफिनेटली इट विल रिड्यूसेस द monotony, bore नहीं होगा. क्लियर है? सो importance to employee समझ गया, then perfect. Now, what is the importance of career planning development to organization? ये बहुत important है. First क्या है, reduction in employee turnover. What do you mean by reduction in employee turnover? Now, अगर मैं suppose say, same example लेते वापस, ठीक है, मैं management trainee पे join हुआ, राइट, मुझे कंपनी ने क्या बोला, आप एक साल काम करो एज अ मैनेजमेंट ट्रेनी, विल सी योर परफॉर्मेंस, इफ योर परफॉर्मेंस इज गुड, विल हायर यू एज अ परमानेंट एम्प्लॉय एंड विल गिव यू अ जूनियर एग्जीक्यूटिव पोजीशन. अब एक साल हुआ, मैंने परफॉर्मेंस भी दिया, बट कंपनी ने प्रॉपर करियर प्लानिंग डेवलपमेंट नहीं किया, कंपनी के पास जूनियर एग्जीक्यूटिव का वैकेंसी नहीं है, तो मुझे नहीं दिया, मुझे बोला और 6 महीना रुक जाओ. 6 महीना और रुका, फिर भी नहीं मिला, और 6 महीना रुका, नहीं मिला. 2 साल से, जस्ट इमेजिन, आई एम अ ट्रेनर, आई एम अ ट्रेनी, वुड आई बी सेटिस्फाइड? नो. सो इसमें मेरा ऑप्शन क्या होता है, टू ऑप्शन, या तो मैं अपने कंपनी को बोलूंगा मुझे इमीडिएट प्रमोशन दो, मुझे जूनियर एग्जीक्यूटिव बनाओ, या तो सेकेंड ऑप्शन, आई विल चेंज द कंपनी, मैं किसी और कंपनी में चलूंगा. डेफिनेटली देर आर मेनी कंपनीज जिसके पास प्रॉपर करियर प्लानिंग डेवलपमेंट है, प्रॉपर ट्रेनिंग है, तो वो कंपनी मुझे जूनियर एग्जीक्यूटिव का पोस्ट देगा. वाई? बिकॉज आई हैव बीन फुलफिलिंग माई टारगेट्स, परफॉर्मेंस अच्छा है, 2 साल का एक्सपीरियंस है, डेफिनेटली दे विल हायर मी. सो मैं दूसरे कंपनी में चलूंगा. दैट चेंजिंग ऑफ कंपनी वन जॉब टू अनदर इज कॉल्ड एज एम्प्लॉय टर्नओवर. क्लियर? एम्प्लॉय टर्नओवर मतलब क्या, एक कंपनी छोड़ के, मेरे कंपनी छोड़ के दूसरे कंपनी में जा रहे, सो वो रिडक्शन होगा, वो रिड्यूस होगा थ्रू व्हाट, थ्रू प्रॉपर करियर प्लानिंग डेवलपमेंट से. मेरे एम्प्लॉय मेरे कंपनी छोड़ के नहीं जाएंगे, दे विल स्टिक टू माई कंपनी. वाई? आई एम सेटिस्फाइंग ऑल देयर नीड्स. मैं प्रॉपर करियर प्लानिंग कर रहा हूँ, करियर गोल्स डेवलप कर रहा हूँ, उनको प्रॉपर ट्रेनिंग दे रहा हूँ, एडिशनल स्किल्स दे रहा हूँ, सो दे विल स्टिक टू माई कंपनी एंड देट वुड रिड्यूस माई एम्प्लॉय टर्नओवर. क्लियर? सेकेंड, मोटिवेटेड एम्प्लॉयज. अभी समझाया, डेफिनेटली करियर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट प्रॉपर रहेगा, एम्प्लॉय का करियर गोल्स जो बना रहेगा वो आप अच्छे खासे ग्रो होते रहेंगे एम्प्लॉय, तो एम्प्लॉय वुड बी मोर मोटिवेटेड. अब इसका तीसरा पार्ट, मोटिवेटेड है मतलब प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा एम्प्लॉय का, वो ज्यादा काम करेगा, बोलेगा मैं जितना ज्यादा काम कर रहा हूं मुझे ज्यादा ग्रोथ मिल रहा है, तो परफॉर्मेंस लिंक ग्रोथ होता है, आप जितना अच्छा परफॉर्म करोगे आपका ग्रोथ उतना अच्छा होगा. सो इफ आई एम मोटिवेटेड माय एफिशिएंसी विल आल्सो इंक्रीज. सिंपल, एफिशिएंसी मतलब क्या, काम करने का तरीका जो अच्छे से अच्छा होता जाएगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा, फिर डेफिनेटली द कंपनी विल हैव कॉम्पिटिटिव एडवांटेज.
Now coming back to higher efficiency part, जब employee का efficiency बढ़ता है तो उसका productivity भी grow होगा. Productivity grow हुआ मतलब जहां पर मैं 1 लाख का sales कर रहा था monthly, अब मैं 2 लाख का कर रहा हूँ, 3 लाख का कर रहा हूँ, मेरा efficiency बढ़ा, मेरा productivity बढ़ा. जो जब मैं sales बढ़ा रहा हूँ तो ultimately किसको benefit हो रहा है? Company को, organization को. So importance to organization. Fourth is, जब ये सब चीज हो रहा है, मेरे पास वन ऑफ द बेस्ट एम्प्लॉयज है, वन ऑफ द मोस्ट टैलेंटेड एम्प्लॉयज है, उनका एफिशिएंसी भी अच्छा है, तो वो मुझे कॉम्पिटिटिव एडवांटेज देगा मार्केट में. आई वुड हैव एन एज ओवर माय कंपेटिटर्स, उनसे बेटर परफॉर्म करेगा मेरा कंपनी. नेक्स्ट वन इज रिडक्शन इन एम्प्लॉय ग्रीवेंसेस. व्हाट डू मीन बाय ग्रीवेंसेस? फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज कंप्लेंट. ग्रीवेंस मतलब क्या? कंप्लेंट्स. कंप्लेंट्स कब होगा एम्प्लॉय को? जब आप प्रॉपर उसके ग्रोथ नहीं दोगे, इंसेंटिव्स नहीं दोगे, बोनस नहीं दोगे, सैलरी टाइम पे नहीं रखोगे, उनको प्रॉपर हाइजीनिक फैसिलिटी नहीं दोगे, वेलफेयर फैसिलिटी नहीं करोगे. जब एक कंपनी ये सारे चीज प्रोवाइड कर रहा है, व्हाई वुड यू थिंक एम्प्लॉय वुड हैव एन ग्रीवेंस और कंप्लेंट? दे वुड नॉट हैव. सो इट वुड रिड्यूस इन एम्प्लॉय ग्रीवेंसेस. जब रिडक्शन इन एम्प्लॉय ग्रीवेंस होगा, वन मोर थिंग आई वुड एड ओवर हियर इज कॉर्पोरेट इमेज. कंपनी का इमेज भी तो बढ़ेगा ना, इन द माइंड्स, इन द आईज ऑफ व्हाट? इन द आईज ऑफ ऑल द स्टेक होल्डर्स, एम्प्लॉय, कस्टमर्स, सोसाइटी, गवर्नमेंट, इन्वेस्टर्स. सब लोग सोचेंगे कि यार ये कंपनी बहुत अच्छा काम कर रहा है, इसके एक भी एम्प्लॉय को कुछ कंप्लेंट नहीं है, रिड्यूस हो रहा है कंप्लेंट. सो कॉर्पोरेट इमेज भी बढ़ेगा एंड इट वुड अट्रैक्ट, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इट वुड अट्रैक्ट एंड रिटेन टैलेंटेड एम्प्लॉयज. इट वुड अट्रैक्ट एंड रिटेन अट्रैक्ट मतलब फ्रेश टैलेंटेड एम्प्लॉयज कंपनी में आएंगे. टैलेंटेड एम्प्लॉयज कंपनी में, दूसरे कंपनी छोड़ के हमारे कंपनी में आएंगे. सेकेंड, जो टैलेंटेड एम्प्लॉयज आए और जो है हमारे पास, वो हमारा कंपनी छोड़ के नहीं जाएंगे. एंड डेफिनेटली फॉर अ कंपनी टू ग्रो, सबसे बेस्ट क्या है? सबसे अच्छे एम्प्लॉयज आपके लिए काम कर रहे हैं, राइट? सो जैसे आज के डेट में अगर इफ आई टेल यू अबाउट एप्पल, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, व्हाई आर दिस कंपनी ग्रोइंग? बिकॉज दे हैव वन ऑफ द बेस्ट एम्प्लॉयज. आज गूगल इंडिया में भी अगर आएगा तो वो नॉर्मल एमबीए इंस्टीट्यूट में नहीं जाएगा या नॉर्मल आईटी इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में नहीं जाएगा, वो टॉप मोस्ट इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में जाएगा, टॉप मोस्ट एमबीए इंस्टीट्यूट में जाएगा. व्हाई? बिकॉज ही नोज टैलेंटेड एम्प्लॉयज वहां पर है एंड ही ऑल्सो नोज दैट वो टैलेंटेड एम्प्लॉयज मेरे कंपनी में काम करने के लिए मरते हैं, दे वॉन्ट टू ज्वाइन माई कंपनी. सो वेन द कंपनी हैज अ प्रॉपर करियर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम, इट विल अट्रैक्ट एंड रिटेन द मोस्ट टैलेंटेड एम्प्लॉयज. So these are the importance of career planning and development to organization. Samajh gaya? So what did we do? We understood what do you mean by career planning. It's a systematic process by which employee chooses the career goals and the means to achieve them. ठीक है? And ये goals को achieve करने के लिए जब company help करता है, help करने के लिए जो programs create करता है, that is called as career development. So career planning and career development, clear? Then we have what is the importance of career planning and development to the employees and what is the importance of career planning and development to the organization. Clear? Samjha ye part? Theek hai. So we'll go to the next part now. So again, after completing the career planning and development, we're gonna do the last part of this module. सेकेंड मॉड्यूल जो है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का, वी आर गोइंग टू डू द लास्ट पार्ट, ठीक है? एंड दैट इज सक्सेशन प्लानिंग. व्हाट डू यू मीन बाय सक्सेशन प्लानिंग? इज इट इज प्रोसेस, इट इज द प्रोसेस ऑफ मेकिंग अरेंजमेंट, मेकिंग प्रोसेस ऑफ मेकिंग अरेंजमेंट ऑफ fulfilling or fulfilling or I can say or of filling the most important position in the company, the most important position in the organization. Clear? I'll explain you all. Now koi bhi company, suppose a successor, what do you mean by successor?
सो सक्सेशन प्लानिंग समझने के लिए ये मीनिंग समझने के लिए वी विल अंडरस्टैंड अ टर्म कॉल्ड एज सक्सेसर. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय सक्सेसर? एक कंपनी का सक्सेसर का मतलब क्या होता है? सो आई विल गिव यू एन एग्जांपल. यहाँ पर टाटा ग्रुप का आप लोगों ने नाम सुना होगा. टाटा ग्रुप ओन्स अ लॉट ऑफ ब्रांड्स, जैसे टाटा स्टील हो गया, TCS हो गया, तनिष्क ज्वेलर्स हो गया, टाइटन हो गया, बहुत सारे ब्रांड्स हैं उसके. ठीक है, उनके वन ऑफ द ओल्डेस्ट कंपनी इन एंड वन ऑफ द मोस्ट रिस्पेक्टेड कंपनी इन इंडिया ऑफ आर कंट्री. द रिसेंटली टिल रिसेंटली उस वो कंपनी का CEO was रतन टाटा, मिस्टर रतन टाटा. आई होप यू ऑल ऑफ यू नो हिम. ठीक है, ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट रिस्पेक्टेड पर्सन इन द बिजनेस कम्युनिटी इन इंडिया, मोस्ट रिस्पेक्टेड. सो रतन टाटा वॉज मैनेजिंग द अफेयर्स ऑफ टाटा ग्रुप. ही वॉज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर. नाउ दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पोजिशन इन द कंपनी. कंपनी चला कौन रहा है? CEO चला रहा है. हु इज द CEO ऑफ टाटा ग्रुप? रतन टाटा. नाउ रतन टाटा इज गेटिंग ओल्ड. ही इज गेटिंग 65, 70, 75, 80 ईयर्स ओल्ड. नाउ कभी ना कभी तो इंसान रिटायरमेंट लेगा ना. होल ऑफ लाइफ टाइम थोड़ी ना वो काम ही करता रहेगा. नाउ ही इज नॉट केपेबल ऑफ मैनेजिंग सो मच ऑफ बिजनेस अफेयर. सो वॉट ही डिसाइडेड वॉज, आई रिटायर फ्रॉम द कंपनी. आई विल स्टिल बी द मेजर स्टेक होल्डर. मेरे पास जो शेयर है वो तो है, बट आई विल नॉट बी एक्टिव इन अ डे टू डे पार्ट और करंट बिजनेस अफेयर्स ऑफ द टाटा ग्रुप. सो नाउ वॉट? अब अगर रतन टाटा चले जाते हैं तो कंपनी किसके हाथ में जाएगा? एंड नाउ ये जिसके हाथ में जाएगा, दैट पर्सन इज कॉल्ड एज सक्सेसर ऑफ द बिजनेस. मतलब रतन टाटा के बाद कौन टाटा ग्रुप चलाएगा, दैट पर्सन वुड बी कॉल्ड एज सक्सेसर. एंड दैट प्लानिंग, रतन टाटा के बाद टाटा ग्रुप कौन चलाएगा, किसके हाथ में हम लोग पूरा कंपनी देंगे, हु विल एक्ट एज अ CEO ऑफ द कंपनी, इज कॉल्ड एज सक्सेशन प्लानिंग. सो राइट नाउ इफ आई से After Ratan Tata retired, Mr. Cyrus Mistry was the person who is chosen as a CEO, who is hired as a CEO of the company, chief executive of the company. Now what happened? Ratan Tata ka jo kaam karne ka tarika hai wo alag tha. एंड साइरस मिस्त्री का काम करने का तरीका अलग था. प्रोबेबली रतन टाटा वॉज मोर इमोशनली अटैच टू हिज बिजनेसेस जो टाटा ग्रुप के हैं. जैसे टाटा मोटर्स एक कंपनी है, ठीक है. नाउ टाटा मोटर्स जनरली इज अ लॉस मेकिंग कंपनी. वाई? बिकॉज ऑफ वन ब्रांड कॉल्ड टाटा नैनो. सब लोग ने देखा नैनो इज वन ऑफ द चीपेस्ट कार, मिडिल क्लास का ड्रीम फुलफिल हो रहा है कार खरीदने का, बट इट इज नॉट एज सक्सेस एज वी थिंक अबाउट इट. इट्स अ लॉस मेकिंग प्लांट और इट्स अ लॉस मेकिंग बिजनेस फॉर टाटा ग्रुप. बट स्टिल रतन टाटा वॉज एडमेंट एंड ही वॉन्टेड टू कंटिन्यू विद टाटा मोटर्स एंड टाटा नैनो. वाई? बिकॉज it is his emotion which is attached with the Tata group or that Tata Nano. It was his dream to manufacture a cheapest car in India. Now with Cyrus Mistry on the board on as a CEO of the company, it is his discretion or it is his decision to continue, whether he wants to continue with Tata Nano or he wants to shut down that loss making plant and at least write off those losses. It is his decision. But that culture is different. There's a difference in culture. Cyrus Mistry ka statement kya hai? I am the CEO of Tata Group. I want to make it I want to grow as much as possible. Mujhe jitna jyada profit aayega company ka, wo mere liye benefit hai. Whereas Ratan Tata was saying what? Mujhe Tata Nano band nahi karna hai. Right? So this is what happens. When there is a culture differentiation, definitely ek CEO succeed nahi kar paega. The next CEO will not be able to succeed. And that is what you mean by a proper succession planning. आप कंपनी किसको दोगे, किसके हाथ में दोगे, कौन चलाने वाला है, वो उतना टैलेंटेड है कि नहीं, वो उतना स्ट्रेटेजी बिल्डअप कर सकता है कि नहीं, आपके कंपनी का जो कल्चर है क्या वो कल्चर मैच होता है उसके कल्चर से, दैट यू हैव टू सी. एंड दैट माई फ्रेंड इज सक्सेशन प्लानिंग. सो सक्सेशन प्लानिंग का स्टेप्स क्या है? आइडेंटिफिकेशन ऑफ पोजिशन. सो before coming here we'll again revise the meaning. It's a process of making arrangement of filling the most important position in the organization. This position can be anything. It can be CEO or it can be a directors, board of directors bolte na. So ye bhi to bahut important position hai. Generally ye do position. Then you have ग्लोबल हेड्स भी होते हैं, एक एक कंट्री के हेड्स होते हैं. तो ये सब बहुत कंट्री हेड लिख सकते हैं यहां पर.
जैसे आईसीआईसीआई ग्रुप आईसीआईसी बैंक है, इट हैज ब्रांचेस इन इंडिया ऑल्सो, श्रीलंका ऑल्सो, यूके ऑल्सो, नॉट मेनी ब्रांचेस. सो इंडिया का हेड कौन है, यूके का हेड कौन है, सो वो कंट्री हेड हो गया, प्लस कॉन्टिनेंट ग्लोबल हेड कौन है, प्लस डायरेक्टर्स बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन है, प्लस सीईओ कौन है. सो दीज आर द वेरी दीज आर सम ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पोजिशन. और जब ये पोजिशन को आप फुलफिल करते हो, फिल करते हो, दैट इज वॉट यू कॉल ए सक्सेशन प्लानिंग. इसके लिए बहुत प्लानिंग रिक्वायर होता है, आप किसी को भी इस पोजिशन पे नहीं डाल सकते. सो फर्स्ट इज वॉट यू हैव टू आइडेंटिफाई विच पोजिशन डू यू वॉन्ट टू फुलफिल. डायरेक्टर्स का पोजिशन खाली है तो चलो डायरेक्टर का पोजिशन फुलफिल करना है, सो दैट इज योर आइडेंटिफिकेशन ऑफ पोजिशन. सेकेंड इज आइडेंटिफिकेशन ऑफ सक्सेसर्स. देर माइट बी अ केस कि देर आर एक पोजिशन फुलफिल करने के लिए हमने पर्सन ए को भी सिलेक्ट किया, पर्सन बी और पर्सन सी, तीनों ए और बी मेरे कंपनी में काम कर रहे हैं बहुत सालों से, एंड सी इज एन आउटसाइडर, वो किसी और कंपनी में बहुत सालों से काम कर रहा है, बट ही इज इक्वली टैलेंटेड. तो मैं ये तीनों को चांस दूंगा, तीनों का इंटरव्यू लूंगा, तीनों को ग्रूम करूंगा. सो दैट इज माय थर्ड प्लान, ग्रूमिंग ऑफ सक्सेस. ग्रूमिंग मतलब उसको वो एडिशनल स्किल्स सिखाना, स्ट्रेटेजीज बिल्डअप करना सिखाना. डेफिनेटली आप अभी फिलहाल मैनेजर, जनरल मैनेजर या हेड ऑफ डिपार्टमेंट लेवल पे हो, आपको डायरेक्टर पोजिशन पे जाना है तो आपको वो एडिशनल स्किल्स सीखना होगा, मोटिवेशनल स्किल्स सीखना होगा. सो दैट इज ग्रूमिंग ऑफ सक्सेस. सो इस तीनों को मैं ग्रूम करूंगा, तीनों में जो सबसे बेस्ट होगा उसको मैं डायरेक्टर के पोजिशन पे डालूंगा, एंड दैट इज सक्सेशन. ठीक है, नाउ वॉट इज द नीड ऑफ सक्सेशन प्लानिंग. वॉट इज द नीड ऑफ सक्सेशन प्लानिंग. फर्स्ट ऑफ ऑल इट एंश्योर्स कॉम्पिटेंट एंड केपेबल सक्सेसर्स. ए और बी और सी तीनों अच्छे सक्सेसर थे, तीनों इक्वली टैलेंटेड थे, बट मैंने बोला कि मैंने ना ए को प्रमोशन दिया, ए को डायरेक्टर बनाया आफ्टर आइडेंटिफाइंग द पोजिशन, आफ्टर आइडेंटिफाइंग द सक्सेसर एंड ग्रूमिंग, सबको ट्रेनिंग देने के बाद, ग्रूम करने के बाद आई डिसाइडेड ए इज माय चॉइस टू बिकम द डायरेक्टर ऑफ द कंपनी. सो व्हाई, सो दैट इज हाउ सक्सेशन प्लानिंग एंश्योर्स कॉम्पिटेंट एंड केपेबल सक्सेसर. डेफिनेटली इट ऑल्सो हेल्प्स मी टू ग्रूम द सक्सेसर. ट्रेन करना रिड्यूस द टर्न ओवर. इफ मेरे कंपनी के एम्प्लॉयज टॉप मोस्ट पोजिशन पे जाते हैं, सो जैसे आई विल गिव एन एग्जाम्पल, आईसीआईसीआई ग्रुप की जो करंट हेड है चंदा कोचर, मिसेस चंदा कोचर, शी इज द करंट हेड सीईओ ऑफ आईसीआईसीआई ग्रुप. शी स्टार्टेड हर करियर एट अ वेरी डाउन लेवल, एट अ वेरी एग्जीक्यूटिव लेवल. सो आज इफ आई ज्वाइन आईसीआईसीआई ग्रुप, आई वुड हियर अबाउट चंदा कोच, मिसेस चंदा कोचर की भाई एग्जीक्यूटिव लेवल से आज वो सीईओ है, पूरा आईसीआईसीआई ग्रुप को मैनेज कर रही है. इट वुड मोटिवेट मी, एंड दैट इज वाई थ्रू द मोटिवेशन आई वुड नॉट लीव द कंपनी, आई विल कीप ऑन वर्किंग हार्ड, एंड दैट वुड रिड्यूस द कंपनीज एम्प्लॉय टर्न ओवर. क्लियर? एंड इट वुड ऑल्सो एनहांस द कॉर्पोरेट इमेज ऑफ द कंपनी कि भाई ये कंपनी करियर प्लानिंग डेवलपमेंट में मैनेज करियर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट कर रहा है, स्कीम प्रोग्राम कर रहा है, सक्सेशन प्लानिंग भी कर रहा है. सो डेफिनेटली द इमेज इन द आईज ऑफ इन्वेस्टर्स, वेरियस स्टेक होल्डर्स विल इम्प्रूव, एंड डेफिनेटली देर वुड बी अ एज ओवर माई कॉम्पिटर. दिस इज द कॉमन पॉइंट, दिस आर द मोस्ट कॉमन पॉइंट. डेफिनेटली मुझे कॉम्पिटर से एडवांटेज. इफ द मोस्ट टैलेंटेड एम्प्लॉय बिकम्स द सीईओ ऑफ माई कंपनी, डेफिनेटली आई वुड हैव अ edge over my competitor. समझ गया? So this is succession planning, the meaning of succession planning, the steps in succession planning and the need of succession planning. Clear? यहां तक समझ गया आप लोगों को? So by this we have ended your second module, that is human resource development. In the next session we are going to start with your third module, that is called as human relations. ठीक है? So human resource development खत्म हो गया. So in short we have completed two modules, human resource management and human resource development, and in the next session we are going to start with human relations. Please revise both the modules. Thank you so much.